हाय यार, मैं हूं हुसैन अली खान। आप देख रहे हैं दाबरू पोल्ट्री। आज की इस वीडियो में ये बात करेंगे कि बर्ड जब लंगड़े होते हैं या फिर लंगड़ा होना शुरू हो रहे हैं तो उसमें कौन सी मेडिसिन दें, कौन सा सप्लीमेंट दें, कैसे उसको लंगड़े होने से बचाएं, उस सब के बारे में आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं। या तो वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो पर अपना एक लाइक कर दो और वीडियो को जो है शुरू से लेकर लास्ट तक देखते रहो। तो सबसे पहले ये बात करेंगे कि बर्ड जब लंगड़े हो रहे हैं तो उसमें कौन सी मेडिसिन, कौन सा सप्लीमेंट देंगे, फिर क्या बाद में आज के जो है 6वें दिन के मैनेजमेंट के बारे में सब कुछ बात कर लेंगे। तो सबसे पहले अगर बर्ड लंगड़े हो रहे हैं कैल्शियम की कमी की वजह से, तो कैल्शियम की कमी की वजह से लंगड़े हो रहे हैं तो उसको कैसे आप पहचानेंगे, कैसे वो सब पहचानने की सारी वीडियो जो है एक वीडियो मैंने बनाई थी कल की वीडियो आप जाके देख सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में और आई बटन पे आपको मिल जाएगा। तो वो वीडियो में आप देख लेंगे तो आपको सारा चीज़ें कंफर्म हो जाएंगी कि बर्ड कौन सी चीज़ की वजह से लंगड़ा हो रहा है। बात आपको मेरे ख्याल से कंफर्म हो गई। तो अगर कैल्शियम की वजह से लंगड़ा हो रहा है तो कैल्शियम की वजह से अगर लंगड़ा हो रहा है बर्ड तो आपको उसको कैल्शियम जो है थोड़ा सा एक्स्ट्रा मात्रा में उसको देना पड़ेगा। कैल्शियम में जो है आप कैल्गोफॉस का यूज कर सकते हैं, जो कि एक विरबैक की कंपनी है। कैल्गोफॉस उसका प्रोडक्ट का नाम है, वो आप यूज कर सकते हैं कैल्शियम की कमी की वजह से। उससे कैल्शियम की कमी दूर होगी। और जो बर्ड लंगड़े हो चुके हैं वो तो आप भूल जाइए कि ठीक होंगे, लेकिन जो अदर बर्ड हैं वो आपके बच जाएंगे लंगड़े होने से। अब बात कर लेते हैं विटामिन बी कॉम्प्लेक्स की वजह से। अगर विटामिन बी कॉम्प्लेक्स की वजह से आपके बर्ड लंगड़े हो रहे हैं तो उनको आपको देना पड़ेगा विटामिन बी कॉम्प्लेक्स में। वैसे तो विटामिन बी कॉम्प्लेक्स में काफ़ी सारे सप्लीमेंट आते हैं, लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूंगा एमबी प्लेक्स। मैंने उससे कुछ पैसे नहीं लिए, लेकिन मैं रिकमेंड करूंगा आपको एमबी प्लेक्स भी एक विटामिन बी कॉम्प्लेक्स के लिए सप्लीमेंट है और काफ़ी अच्छा सप्लीमेंट है। मैं भी यूज करता था, अभी तो मुझे भी यूज करने की उतनी ज़रूरत नहीं पड़ती क्योंकि फीड और चिक्स पे मैं काफ़ी ज़्यादा पैसे खर्चा करता हूँ, क्योंकि चिक्स भी काफ़ी अच्छे होते हैं, फीड भी काफ़ी अच्छा होता है, तो उसमें उन लोगों को सारी रिक्वायरमेंट पूरी हो जाती है। तो ये सारी चीज़ें हो गई। ये दो मतलब कैल्शियम की कमी है तो क्या कैल्गोफॉस, और अगर विटामिन बी कॉम्प्लेक्स की कमी है तो रिकमेंडेड है एमबी प्लेक्स। लेकिन आप अपनी मर्जी से भी कुछ भी उसको दे सकते हैं जो भी विटामिन बी कॉम्प्लेक्स हो। अब बात कर लेते हैं कि अगर आपका बर्ड जो है मैनेजमेंट की वजह से लंगड़ा हो रहा है, जैसे कि आपने किसी बर्ड के ऊपर जो है आप ये बर्ड है, इस बर्ड के ऊपर आपने पैर रख दिया इसके पैर की वजह से, तो वो सब लंगड़ा हो रहा है। तो उसको आप थोड़ा सा आपको ध्यान दे के चलना पड़ेगा कि जहाँ पे भी आप अपने फार्म में है थोड़ा सा आप पैर को जो है एकदम नीचे सटा के ही चलें। थोड़ा पैर ज़्यादा ऊँचा उठा के ना चलें। अगर आप अपना पैर उठा के चलते हैं तो भी आपको जो है प्रॉब्लम देखने को मिलती है। तो आप पैर ज़्यादा से ज़्यादा ज़मीन पर सटा के चलें, या फिर ज़मीन पे जब भी आप फार्म के अंदर यहाँ पे आएँ तो फार्म की भूसी को रैकिंग करते हुए चलें। फार्म की भूसी को हिलाते हुए ज़मीन से जो है हिलाते हुए चलें, तो वो भी आपके लिए एक अच्छा रहेगा, जिससे आपका पैर ज़्यादा ज़मीन से ज़्यादा उठेगा नहीं और जो है आपकी भूसी भी जो है एक तरीके से रैकिंग होती रहेगी, जिसकी वजह से आपको गीलेपन का भी प्रॉब्लम नहीं होगा। उसके बाद आप क्या कर सकते हैं, इससे भी आप अपने बर्ड को आपका बर्ड जो है लंगड़ा नहीं होगा, क्योंकि आप उस पर पैर और नहीं रखेंगे। और कभी कभी क्या होता है, जो हम लोग ये भूसी है ना, ये गीली हो जाती है, जिसकी वजह से भी बर्ड लंगड़े हो जाते हैं। तो आपको जो है उसमें जो है रोज़ की रोज़ रैकिंग करो, चूना डालते रहो, उसके बाद उसमें नई भूसी डालते रहो, ताकि ये जो भूसी है वो सूखी रहे। जितना ज़्यादा बर्ड भूसी सूखी रहेगी उतना कम चांसेस है कि आपके बर्ड लंगड़े हों। और एक केस और बनता है लंगड़े होने का, जो कि कल मैं वीडियो नहीं बता पाया था। वो होता है बैक्टीरियल डिजीज़ की वजह से। क्या होता है बैक्टीरियल डिजीज़ में, जो डिजीज़ है ई कोलाई हो गया, उसकी वजह से भी बर्ड लंगड़ा हो जाता है जब। या फिर और भी रानीखेत डिजीज़ है, रानीखेत डिजीज़ में भी बर्ड के लंगड़े होने के चांसेस देखे जाते हैं। उसके बाद मैरेक डिजीज़ है, मैरेक डिजीज़ में भी बर्ड लंगड़ा हो जाता है। जो रानीखेत डिजीज़ है और मैरेक डिजीज़ है, इसके लिए तो आप नॉर्मल, मैरेक डिजीज़ तो नॉर्मल लेयर में आती है, बॉयलर में उतनी नहीं आती है। लेकिन ई कोलाई जो डिजीज़ है, एक बैक्टीरियल डिजीज़ है, ये आपके बर्ड में आ सकती है। तो इसको आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। उसका भी मेडिसिन निकालते हैं, उसके लिए आपको मेडिसिन लेके रखो, तो वो आप दे सकते हो। ओके, अब बात कर लेते हैं आज के 6वें दिन के मैनेजमेंट में। तो 6वें दिन का जो सबसे पहला पानी था उसमें दिया गया था इन लोगों को यूरोफ्रेश, और यूरोफ्रेश दिया गया था इन लोगों को 50 ml, क्योंकि इन लोगों को ये इसलिए दिया जा रहा था क्योंकि इन लोगों के जो सेकंड पानी है उसमें इन लोगों को दिया जा रहा है पैरासीटामोल, जो कि एक एंटीबैक्टीरियल और एंटीबायोटिक एक टैबलेट है, जिससे इन लोगों का बुखार ठीक हो। 2 टैबलेट दिया जा रहे हैं इन लोगों को, 700 बर्ड पे 2 टैबलेट दिया जा रहा है। तो ये हो गया टोटल 6वें दिन का मैनेजमेंट, ये किया गया है।
और 7वें दिन पे क्या है, 7वें दिन पे लिया जाएगा इन लोगों का बॉडी वेट और देखा जाएगा कि क्या आया है इन लोगों का। जैसे कि आज 6वां दिन तो क्या ख़त्म ही होने वाला है, कल 7वें दिन के बाद इन लोगों का बॉडी वेट लेंगे और बॉडी वेट देखेंगे कि इन लोग जो आए थे 42 ग्राम के जो बच्चे आए थे, क्या वो लोग टारगेट स्टैंडर्ड अपना बॉडी वेट 160 को क्रॉस कर लिए हैं या फिर उससे नीचे हैं, या फिर 160 को क्रॉस करके और आगे निकल गए हैं 170, 180, 190। क्या होता है सारा वीडियो डिटेल में कल दिया जाएगा। कल जब 4 बजे इन लोगों का बॉडी वेट लिया जाएगा शाम में, उसके बाद में वीडियो बना दूंगा तो वहाँ से आपको कंफर्म हो जाएगा कि क्या रहा इन लोगों का बॉडी वेट, कैसा रहा एक हफ्ते का परफॉर्मेंस। और कल अपनी मैं रिकॉर्ड बुक भी दिखाऊंगा जो इन लोगों के लिए बनाई गई है कि एक हफ्ते का परफॉर्मेंस कैसा रहा। तो कल का वीडियो देखना जरूर मिस मत करिएगा। तो मिलते हैं कल की वीडियो में। आज के लिए बस इतना ही। अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो, उसके बगल में बेल आइकन आएगा उसे भी दबा देना। तो बस यार आज की इस वीडियो में इतना ही। मैं हूं हुसैन अली खान, आप देख रहे थे द ब्रो पोल्ट्री। थैंक यू फॉर वॉचिंग द ब्रो पोल्ट्री।